तो राधे राधे। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। आज हम आप लोगों के लिए शिव भजन लेके आए हैं। जैसा लगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, प्यार दुलार भर भर के दीजिएगा दोस्तों। नवरात्रि ख़त्म हो गया, दुर्गा पूजा हमारे यहाँ का चालू हो गया है और अभी करवा चौथ आ रहा है। भोलेनाथ का भजन लेके आए हैं, आप लोग बताइएगा कैसे हैं। धन्यवाद। चलत आवे घोड़ावा उड़ाता आवे मोरावा हो, उड़ाता आवे मोरावा, नाचता आवेला उनकर बासा बैलावा, नाचता आवेला उनकर बासा बैलावा, नाचता आवेला। कहाँ शोभे जटवा, कहाँ हो गंगा धारावा, कहाँ हो गंगा धारावा, कहाँ हो शोभे ना उनकर बासा बैलावा, कहाँ हो शोभे ना उनकर बासा बैलावा, कहाँ हो शोभे ना। पीछे शोभे जटावा, जटा में गंगा धारावा, जटा में गंगा धारावा, बगल शोभे ना, बगल शोभे ना उनकर बासा बैलावा, बगल शोभे ना उनकर बासा बैलावा, बगल में शोभे ना। कहाँ शोभे बिछुआ, कहाँ शोभे नागवा, कहाँ हो शोभे नागवा, कहाँ हो शोभे ना उनकर मिर्गा के छलावा, कहाँ हो शोभे ना उनकर मिर्गा के छलावा, कहाँ हो शोभे ना। काने शोभे बिछुआ, गले में शोभे नागवा, गले में शोभे नागवा, कमर शोभे ना उनकर मिर्गा के छलावा, कमर में शोभे ना उनकर मिर्गा के छलावा, कमर में शोभे ना। चलत आवे घोड़ावा, उड़ाता आवे मोरावा, उड़ाता आवे मोरावा, नाचता आवेला हमर भोला बाऊरा हवा, नाचता आवेला हमर भोला